हाय, गुड मॉर्निंग। 94.3 माय एफएम से मैं हूँ आपकी अपनी दिशा और हर सुबह आपको सलाम बिलासपुर में सुनाती हूँ जियो दिल से स्टोरीज। दिल से जीने वाले लोगों की कहानी, जिसमें आज आपको एक पेंटर की कहानी सुनाना चाहती हूँ जिसे पेंटिंग करना बहुत पसंद था। पेंटिंग करने का तरीका इनका दुनिया से अलग था, लेकिन पेंटिंग करना इनके लिए इतना आसान भी नहीं था। क्योंकि जब ये पैदा हुए थे तो डॉक्टर्स ने कहा था इन्हें एक ऐसी बीमारी है जिसकी वजह से ये अपने हाथ पैर खुद से मूव नहीं कर सकते। इनके लिए बहुत डिफिकल्ट होगा, ये शायद कुछ सालों में भी ना कर पाए। इनके लिए बात करना बहुत मुश्किल होगा, खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे। आपको पता है 16 साल के हुए तब जाके पहली बार बात करना सीखा। 32 साल के हुए तब पहली बार चलना सीखा। लेकिन जिंदगी जीना तो शायद 11 साल की उम्र में ही सीख गए थे। जब उन्हें अपने एक नेबर का टाइपराइटर मिला तो उनके मन में एक इच्छा जागी कि उन्हें पेंटिंग करना है। अब नॉर्मल पेंटिंग करना तो उनके लिए बहुत मुश्किल था, क्योंकि वो हाथ अच्छे से मूव नहीं कर पाते थे। तो पेंट ब्रश पकड़कर पेंट में डिप करना और फिर पेपर में फिर कुछ बनाना बहुत मुश्किल था उनके लिए। टाइपराइटर के थ्रू पेंटिंग करने का ख्याल तब उनके मन में आया। उन्होंने अपने नेबर के टाइपराइटर को लिया और जो सिंबल्स होते हैं, एट द रेट, हैशटैग, एक्सक्लेमेशन मार्क, 1 2 3 नंबर्स, ABC लेटर्स, इनको टाइप कर करके पेज में कुछ इस अंदाज में कलाकृतियां बनाई कि पेंटिंग्स बनाई। चाहे फेमस पर्सनालिटीज के फेसेस हो, एनिमल फेसेस हो, वॉर सीन्स हो, या फिर नेचर की तस्वीर हो, ऐसी हजारों पेंटिंग्स उन्होंने बनाई और पूरी दुनिया में वो टाइपराइटर आर्टिस्ट के नाम से आज भी जाने जाते हैं। हम सभी के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैसेज दे गए हैं वो, कि अगर जिंदगी में किसी चीज को हासिल करना हो, किसी सपने को पूरा करना हो, तो दुनिया की कोई ताकत आपको ऐसा करने से नहीं रोक सकती। जरूरत है तो खुद पर विश्वास करने की, और वो ललक आपके अंदर होनी चाहिए। 94.3 माय एफएम और आपकी अपनी दिशा भी आपसे यही कहते हैं कि लाइफ को जीना है तो पैशन के साथ जियो, और वो करो जो आपका दिल करना चाहता है। लाइफ को जियो दिल से।